हेलो दोस्तों, मेरा नाम है वत्सल और आप देख रहे हैं BS Tech। तो इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं Nokia 7 Plus की। ये Nokia 7 Plus की रिटेल यूनिट है जो मैंने Amazon.in से मंगाई है और ये ब्लैक और कॉपर एडिशन है। तो बॉक्स के फ्रंट में आपको मिल जाता है Nokia 7 Plus का फ्रंट व्यू और बैक साइड में मिल जाती हैं आपको उसकी स्पेसिफिकेशंस। साइड्स में आपको मिल जाते हैं बारकोड और Nokia 7 Plus की ब्रांडिंग। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट करे इस बॉक्स को खोल लेते हैं। और ये बॉक्स नीचे से स्लाइड हुआ और इसमें सबसे ऊपर जो पहली चीज़ है वो है Nokia 7 Plus। इसको हम फिलहाल साइड में रख देते हैं और देखते हैं अंदर और हमें क्या मिलता है। और ये फ़ोन को पहली बार हाथ में लेने से ही इसकी बिल्ड क्वालिटी का हमको पता चल जाता है। चलिए, इसके बाद हमें मिलता है सिम इंजेक्टर टूल और उसके नीचे हमें मिलता है एक TPU केस। ये TPU केस काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और ये काफ़ी अच्छी बात है कि काफ़ी ब्रांड्स TPU केसेस को फ़ोन के साथ ही इंक्लूड कर रही हैं, जैसे कि Xiaomi। और इसके बाद आपको मिल जाती हैं कुछ डॉक्यूमेंटेशंस। फिर आपको मिलता है एक और बॉक्स और इसके अंदर आपको मिलते हैं ईयरफोन्स। ये अच्छी बात है कि Nokia अपने फ़ोन के साथ ईयरफोन्स दे रहा है और ये बिल्कुल नॉर्मल इन ईयर टाइप ईयरफोन्स हैं जिसके साथ 2 पेयर ईयर टिप्स आते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और इसके बाद आपको मिल जाती है एक USB to USB Type-C केबल जो कि डेटा ट्रांसफर्स और चार्जिंग में हेल्प करेगी। और उसके बाद आपको मिलता है एक क्विक चार्जर और ये है Qualcomm क्विक चार्जर 2, मतलब काफ़ी क्विकली चार्ज हो सकता है Nokia 7 Plus। तो चलिए, ये रहा फ़ोन और अब उतारते हैं इसी कवरिंग। तो फ़ोन तो यहाँ पर काफ़ी सॉलिड फील हो रहा है और काफ़ी सुंदर लग रहा है देखने में। तो चलिए कर लेते हैं इसका फिजिकल ओवरव्यू। तो टॉप पे आपको मिल जाता है ईयर पीस, 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और Nokia ब्रांडिंग। टॉप पे आपको मिलता है 3.5mm हेडफोन जैक जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और आप देख सकते हैं कि चारों साइड्स में इसमें जो एक कॉपर एक्सेंट है काफ़ी सुंदर लग रहा है और काफ़ी प्रीमियम फील दे रहा है इस फोन को। राइट साइड में आपको मिलता है पावर बटन और वॉल्यूम बटन्स और नीचे आपको मिल जाता है USB Type-C पोर्ट, माइक्रोफोन और स्पीकर्स। और इसमें 3 माइक्रोफोन दिए हुए हैं जिसको Nokia कह रहा है ओजो ऑडियो और ये काफ़ी अच्छी साउंड देता है। और लेफ्ट साइड में आपको मिल जाती है एक ट्रे और ये है एक हाइब्रिड ट्रे, मतलब आप एक सिम या एक SD कार्ड या फिर दोनों सिम एक ही बार में इस्तेमाल कर पाएंगे, मतलब इसमें तीनों चीज़ें एक साथ इस्तेमाल नहीं हो सकती। तो अब लगा लेते हैं इसका कवर और इसका जो केस है वो काफ़ी अच्छा फिट हो रहा है इस पर, क्योंकि ये प्रोवाइडेड केस है और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और ज़्यादा हेफ्ट भी नहीं ये दे रहा है फ़ोन में। तो चलिए अब इस फ़ोन को हम कर लेते हैं बूटअप और देखते हैं कि क्या मिलता है हमें इस फ़ोन में। और ये एक Android 1 फ़ोन है और चलिए अब सुन लेते हैं इसकी बूटअप साउंड। और मैंने इस फ़ोन का जो बेसिक सेटअप है वो पूरा कर लिया है और ये है हमारे सामने ब्रांड न्यू Nokia 7 Plus। तो चलिए अब देख लेते हैं इसमें कौन सा एंड्रॉयड वर्जन प्री इंस्टॉल्ड आता है। तो सेटिंग्स में चलने के बाद हमें दिखता है कि एंड्रॉयड 8.0.0 हमें मिलता है आउट ऑफ द बॉक्स और इसमें फ़ोन के पहले बूट पर ही आपको एंड्रॉयड 8.1 ओरियो का अपडेट मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसको इंस्टॉल करने के बाद मुझे अप्रैल का सिक्योरिटी पैच भी मिल गया। तो बात कर लेते हैं फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस की। तो इसमें आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 660 प्रोसेसर जो कि काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है। इस फ़ोन में 6 इंचेस का फुल HD+ डिस्प्ले मिलता है जो कि Corning Gorilla Glass 3 से प्रोटेक्टेड है। और फर्स्ट बूट पे हमें जो अवेलेबल स्टोरेज मिलती है वो अराउंड 60 GB है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और मैंने इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर पहले ही सेटअप कर लिया था, तो चलिए देख लेते हैं उसकी स्पीड कैसी है। और जैसे कि आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट स्कैनर काफ़ी फास्ट है, पर मुझे लगता है कि Redmi Note 5 Pro से फास्ट नहीं है, जो कि मेरा अभी प्राइमरी स्मार्टफोन है, तो वो मैं आपको आने वाली वीडियोज़ में बता दूंगा। तो अब बात कर लेते हैं इसके कैमरास के बारे में। प्राइमरी कैमरा आपको मिलता है 12 मेगापिक्सल का जिसका साइज़ है 1.4 माइक्रोन और जिसका अपर्चर है f1.75। और जो सेकेंडरी कैमरा है वो है 13 मेगापिक्सल का जिसका अपर्चर है f1.75 और साइज़ है 1 माइक्रोन। और इसका जो सेकेंडरी कैमरा है वो है टेलीफोटो लेंस और इसमें आपको मिल जाएगा डुअल फेस डिटेक्शन ऑटो फोकस। फ्रंट में आपको मिल जाता है 16 मेगापिक्सल का कैमरा और इसके दोनों ही कैमरा सेटअप्स में Zeiss ऑप्टिक्स का यूज़ हुआ है।
तो इस फ़ोन में कैमरा ऐप को नोकिया ने काफ़ी कस्टमाइज़ किया हुआ है और जो कि काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि इसमें काफ़ी सारे मोड्स मिल जाते हैं। पर यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगा कि इसमें 1080p पे 60 fps में वीडियो रिकॉर्डिंग पॉसिबल नहीं है, पर इसमें 4K वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया गया है। और जैसा कि मैंने इस फ़ोन से सैम्पल शॉट लिया है, काफ़ी अच्छी फ़ोटो आई है और आर्टिफिशियल लाइटिंग में ये फ़ोन काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है। बात कर लेते हैं इसकी बैटरी की। तो इसमें बैटरी 3800 mAh दी गई है, जिसको मैं फ्यूचर में टेस्ट करने के बाद ही आपको बता पाऊंगा कि कैसी रही इसकी बैटरी लाइफ। तो अब कर लेते हैं इसका एक छोटा सा साउंड टेस्ट। डेफिनेटली इस फ़ोन की साउंड काफ़ी अच्छी है, पर ये Redmi Note 5 Pro से काफ़ी कम लाउड है। तो नोकिया ने इस फ़ोन की प्राइस रखी है 26,000 रुपये, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था 23,000 के आसपास, पर मुझे ICICI के ऑफ़र के बाद ये फ़ोन 23,400 का पड़ा है, जो कि काफ़ी अच्छी प्राइस पे मुझे ये फ़ोन मिल गया है। और इस फ़ोन का बेस्ट बाय लिंक मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, तो वहाँ से आप प्लीज़ ऑर्डर कर लीजिए अगर आप इस फ़ोन को ऑर्डर करने वाले हैं तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब तो आपने अभी तक कर ही लिया होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग और मैं आपको मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में।